हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक फ्रेंड्स। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था इम्यूनिटी सिस्टम बूस्ट अप करने वाला ड्रिंक। तो फ्रेंड्स, ऐसा है कि सभी लोग जो है ड्रिंक्स पीना पसंद नहीं करते, कुछ जो है चाय पीना पसंद करते हैं। तो आजकल तो मैक्सिमम आपको पता ही है कि कोरोना वायरस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है और इससे बचने के लिए जो है हमारा इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग होना चाहिए। चाहे वो ड्रिंक्स के माध्यम से हो, चाहे चाय के माध्यम से, किसी भी माध्यम से जो है हमें बस अपना इम्यूनिटी सिस्टम बूस्ट अप करना है। तो मैं आज जो है आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी ही चाय जो आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्टअप करेगा। तो चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैंने वो चाय जो है इम्यूनिटी सिस्टम जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाली चाय जो है किस तरह से बनाई है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए लेंगे हम सबसे पहले एक पैन और उसमें 1 से 1.5 कप पानी का डाल देंगे। पानी हमने अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग डालना है, जितने कप चाय बनाने हैं। मैं यहाँ 2 कप बना रही हूँ। तो उसमें डालेंगे 8 से 10 पत्ते तुलसी के, एक टुकड़ा गिलोय का और एक टुकड़ा अदरक का मोटा मोटा कूट कर, और थोड़ी सी अजवाइन, एक टुकड़ा दालचीनी का, 2 लौंग वो भी मोटे मोटे कूट कर, और 7 से 8 दाने जो हैं काली मिर्च के हम इसमें मोटे मोटे कूट कर डाल लेंगे। फ्रेंड्स, जितने भी इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर डाले गए हैं वो हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट अप करते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच चाय पत्ती की और थोड़ा सा बिनस का खांसी सर्दी जुकाम बुखार इन सब से जो है हमें राहत दिलाता है, हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्टअप करता है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1 चम्मच शक्कर का और ऐड कर देंगे दूध। तो फ्रेंड्स, इस चाय को जो है हम अच्छी तरह से करने देंगे ताकि सारे जितने भी इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर डाले गए हैं उनका असर जो है इस चाय के अंदर आ जाए। तो फ्रेंड्स, हमें जो है जब भी हम चाय पिएं तो इस तरह की अगर यदि हम चाय पिएं तो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम नेचुरली स्ट्रांग हो जाएगा और कोई भी प्रकार की बीमारी जो है हमें छू तक नहीं पाएगी। तो प्लीज़, आज के इस दौर में जो है जब कोरोना वायरस इतना ज़्यादा फैला हुआ है, तो आप भी जो है इस तरह की चाय पीकर अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्टअप कीजिए, इसको स्ट्रांग बनाइए ताकि कोई भी संक्रमित रोग जो है आपको छूने ना पाए। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? यदि अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको चाय कैसी लगी। और साथ ही साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।